अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर चैनल फाइंड उर्दू। वीजिंग वीजिंग का मतलब है सिसकियां लेना या सांस लेने में मुश्किल। वीजिंग का एक मेडिकल टर्म है जो तब होती है जब इंसान सांस लेने में मुश्किल और सीटी जैसी आवाज़ आए। ये अक्सर एस्थमा या लंग्स प्रॉब्लम्स की वजह से होता है। She was wheezing after running up the stairs. सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद वो सिसकियाँ ले रही थी। तो दोस्तों, वीजिंग का मतलब है सांस लेने में मुश्किल और सीटी जैसी आवाज़ आना। उम्मीद है अब आपको वीजिंग का मतलब समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। शुक्रिया।